तो क्या है ये? गाना है बोल दे। जाओ यहाँ से कुछ काम करेंगे। क्या हुआ? मेरे नीचे लटक रही है। ऐसा लीजिए। You can see this mirchi is inside the fridge. जा यार जा लोग जाओ यार तुम मस्ती कर रहे हो। क्या क्या नहीं मस्ती कर रहे हो? आलू वाली डाल रहे हो। इधर देख ये दुकान मने चिल्ला नाइक का नाइक पर शूज में सारे लोग काट के डालो आलू वाली। ये एक नाइक का ओरिजिनल शूज। मेरा नाम ले दिया कदे तो वो मुझे चिल्ला रहा था, बोलता है कि क्या आलू डाल के क्या इस शर्ट में कांच लेकर डाल के आओ।